Hi, we are die-hard learners. We won't give up. And with this spirit, let's go to the next sentence. 46. Can you reply back to me on WhatsApp? Can you reply back to me on WhatsApp? Can you reply back to me on WhatsApp? Dear friends, reply back is a normal phrase. Reply back. इसके साथ में और बहुत सारी चीज़ें भी आती हैं. अभी जैसे हमने पढ़ा, हम आगे पढ़ने वाले हैं, अगले सेंटेंस में देखेंगे. रिप्लाई बैक, रिप्लाई के अंदर ही शामिल है. इट इंक्लूड्स द सेंस ऑफ बैक. रिप्लाई, जब आप किसी को आंसर देते हैं, आपने किसी की कोई बात को सुना और आपने उसको आंसर किया, आपने उसका जवाब दिया, इट मीन्स ये रिप्लाई हुआ. इसमें बैक की कोई ज़रूरत नहीं है. तो कभी भी कहीं भी आप रिप्लाई के साथ में बैक को यूज़ बिल्कुल ना करें. रिप्लाई के साथ में कोई भी बैक यूज़ नहीं होगा. यू विल नॉट बैकअप द सेंटेंस, यू विल विड्रॉ योर बैकअप. तो अपने बैकअप को सेंटेंस से हटाइए मत. इस सेंटेंस को बैक के बिना रहने दीजिए. आइए देखते हैं सेंटेंस को. कैन यू रिप्लाई टू मी ऑन व्हाट्सएप? कैन यू रिप्लाई टू मी ऑन WhatsApp. नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं. 47. Will you return back from Goa in March? Will you return back from Goa in March? So if somebody is coming back from somewhere, right? Somebody is coming back from Delhi to Muzaffarnagar or Delhi to Goa. It means रिटर्न के अंदर बैक पहले से शामिल है. आप एक दूसरा बैक और नहीं लगाइए. अगर आप सेंटेंस को चाहेंगे तो सेंटेंस ऐसे पढ़ा जाएगा. विल यू कम बैक बैक, विल यू कम बैक बैक फ्रॉम गोवा इन मार्च. बैक बैक. सो डज इट साउंड ओके? डज इट साउंड म्यूजिकल? डज इट साउंड ग्रामेटिकल? नो, इट डज नॉट. सो डू नॉट यूज बैक आफ्टर रिटर्न. There is no back after return. So reply back, no back, return back, no back. दोनों के बाद में back नहीं लगता. No reply back, no return back. Please do not use it. Right? Put a full stop to using reply back and return back. No back after reply and return. 48th sentence. Students, problems are always there, but never give up. What a thought. It's a very inspirational thought. But the inspirational thought has an error. It contains an error. What is the error? Can you spot that? Try that, please. Can you spot that, students? Problems are always there. ये हमारा एक बहुत ही आसान सा तरीका है जिसको हमने खुद इन्वेंट किया है. This is our own invention. So we, the teachers, have invented this. Problems are always there. मैं आपको थोड़ा सा देर के बारे में बता देता हूँ. देर के दो मतलब होते हैं, आप जानते ही हैं. देर माने वहाँ, here का एंटोनिम हो सकता है. देर माने वहाँ. For example, I can see a board there. I can see a board there. You can see a sentence here, there. You can see a light there. So there means वहाँ. लेकिन कुछ सेंटेंसेस में कोई सब्जेक्ट नहीं होता है. हमें वो सब्जेक्ट नहीं मिलता. जब वो सब्जेक्ट हमको नहीं मिलता तो हम क्या करते हैं? हमें एक सब्जेक्ट की ज़रूरत होती है और किसी भी सेंटेंस को बनाने के लिए सब्जेक्ट का ज़रूरत होती है. सो वी नीड अ सब्जेक्ट एंड दैट वी कॉल देयर इज एन इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट. There is an introductory subject. For example, अगर आप देखें, मैं बोलूँ एक सेंटेंस को, there are countless stars in the sky. There are countless stars in the sky. सेंटेंस बनता है आसमान में बहुत तारे हैं. आसमान में अनगिनत तारे हैं. अब हिंदी में सेंटेंस है आसमान में अनगिनत तारे हैं. तो मैं सेंटेंस को अगर ऐसे बनाऊँ, काउंटलेस स्टार्स आर देयर इन द स्काई, ये सेंटेंस गलत है. पहले ऐसा ही होता था, लेकिन जब हमें इंट्रोडक्टरी देयर का मालूम चला तो हमें इस बात का ज्ञान हुआ कि इंट्रोडक्टरी देयर का हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं. कैसे यूज़ कर सकते हैं? देयर आर
countless stars in the sky. There are countless stars in the sky. There are a few. You can see that there are some strips. You can see that. So there is a mobile phone. There is a mobile phone on the table. There is a chair in the room. There is a professor in the university. So there is, there are, there were, there was. इंट्रोडक्टरी वर्ब की तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो यहां पर भी हम ऐसे इसका यूज करेंगे। प्रॉब्लम्स आर ऑलवेज देयर की जगह पे हम सेंटेंस को एक बार फिर लिखेंगे, सेंटेंस को एक बार थोड़ा सा एडिट करते हैं और देखते हैं सेंटेंस क्या बन सकता है। यहां से देयर को उठाएंगे। सो हेल्प मी राइट द सेंटेंस। देयर आर ऑलवेज some problems. We will use some also because we need that. Problems, P-R-O-B-L-E-M-S. There are some problems. There are always some problems, but never give up. Students, there are always some problems, but never give up. So यहाँ पर हमने there को introductory verb की तरह से, introductory subject की तरह से use किया है. Okay, let's move forward. Sentence 49. There are a few errors in his speech. Perfect sentence. It sounds musical, very euphonious. तो ये जो अच्छी सी आवाज़ इसके अंदर आ रही है, there are a few errors in his speech, अगर सुन रहे हैं तो बिल्कुल सही सेंटेंस है, लेकिन राइटिंग में क्या गलती करते हैं। और कभी कभी जो स्पॉट द एरर के सेंटेंसेस आते हैं तो वी कास्ट ए कर्सरी ग्लांस, हम बहुत जल्दी से देखते हैं सेंटेंस को और हमारी नज़रें कभी कभी चूक जाती हैं। एंड वी मिस एंड वी फेल टू स्पॉट द एरर एंड टाइम इज़ वेस्टेड। सो यू कैन से देयर। ये बहुत ही बड़ी एक मुश्किल है, ये एक बड़ा एरर है। 3 तरह के देयर होते हैं। पहला देयर है THERE, इसके 2 मतलब होते हैं वहाँ और इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट, जैसे मैंने अभी आपको पिछले सेंटेंस में बताया। दूसरा होता है THEIR, दे, और उसका पॉजिटिव केस जो होता है वो होता है देयर। जैसे आई का होता है माय, शी का होता है हर, ही का होता है हिज। ऐसे ही जो पॉजिटिव केस है दे का वो है देयर। एक तीसरा दे होता है देर आर, उसको हम बोलते हैं शॉर्ट एंड फॉर्म, हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जब फॉर्म को, और दे और आर को जब हम मिला देते हैं सो THEY एपिस्ट्रफी एक कॉमा ऊपर लगाते हैं और RE, वो भी एक कॉन्ट्रैक्शन है, हम उसको छोटा करते हैं, अब्रिविएट करते हैं, दे आर उसका मतलब होता है। हम चाहें तो इसको भी ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन ये जो देर यहाँ पर है ये हमारी स्टोरी को स्पॉइल करने की कोशिश करता है, सेंटेंस को ख़राब करने की कोशिश करता है। तो आइए सबसे पहले इसको ठीक कर दें। यहाँ देयर की ज़रूरत नहीं है, पॉजेसिव की ज़रूरत नहीं है। यहाँ मैंने अभी आपको बताया था कि जो हमें ज़रूरत है यहाँ वो THEY की ज़रूरत है। THEY, आई एम सॉरी, माफ़ कीजिएगा, मैंने दे लिख दिया यहाँ पर गलती से। मुझे ज़रूरत है यहाँ पर THERE, मुझे इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट की ज़रूरत है देयर, और इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट यहाँ पर देयर लग गया तो सेंटेंस फर्स्ट क्लास हो गया हमारा। देयर आर अ फ्यू एरर्स इन हिज स्पीच, परफेक्ट सेंटेंस। एंड नाउ वी आर ऑन 50th सेंटेंस। ही इज़ टफर देन आई, ही इज़ टफर देन आई। अच्छा लग रहा है, इट इज़ वंडरफुल सेंटेंस and I can hear it perfectly, and I don't think, when I hear, I don't think that there is any error. So, but it contains an error. What the error? He is tougher than I. THAN, लेकिन यहाँ क्या लगा हुआ है? THEN। ये then जिसको हिंदी में मतलब इसका होता है तब। Then I saw him, THEN, then I saw him। और दूसरा then कौन सा होता है? THAN, जो कंपैरिजन में यूज़ होता है। तो जब मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री है एडजेक्टिव का, और एडजेक्टिव का कंपैरेटिव डिग्री है, तो मैं यहाँ पर THEN को तो यूज़ नहीं करना चाहूँगा,
आइए सेंटेंस को ठीक कर लेते हैं। ये सेंटेंस हम आराम से ठीक कर सकते हैं। It won't take any trouble. It won't give us any trouble. THAN. So the sentence comes, he is tougher than I. So here, half century, we have at least successfully we have made it 50 sentences, and we have junked 50 errors, grammatical errors so far, and now we are going to move forward. We are ready to move forward. Stay tuned. I'll be right back.